अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आलिया भट्ट और रणबीर कपूर को आज फिर एक साथ देखा गया। इनका घर कंस्ट्रक्शन हो रहा है कृष्णा राज में, तो यहाँ पर ये अपना घर देखने के लिए आए और पेंडेमिक की वजह से इनकी घर की कंस्ट्रक्शन लेट हो गई थी। इनकी शादी भी इस वजह से लेट हुई थी क्योंकि शादी के बाद ये इस घर में रहना चाहते थे। आलिया भट्ट और रणबीर कपूर यही चाहते हैं कि वो बेबी की बर्थ के बाद इस घर में अपने बेबी के साथ रहें। उन्होंने अपने बेबी के लिए भी एक रूम सेट करवाया है और नीतू कपूर भी इनके साथ ही रहेंगी। नीतू कपूर का कहना था कि इस घर का एक रूम ऋषि कपूर के लिए डेडिकेट किया जाएगा। इसमें उनकी मेमोरीज़ होंगी, इसमें उनके अवार्ड्स होंगे, इनकी ट्रॉफ़ीज़ रखी जाएंगी। एक रूम ऋषि कपूर के लिए दिया जाएगा, तो उसके लिए आलिया भट्ट और रणबीर कपूर कंस्ट्रक्शन देखने आए थे कृष्णा राज में। वो भी चाहते हैं कि बेबी बर्थ के बाद वो कृष्णा राज में अपने बेबी के साथ रहें। आलिया भट्ट और रणबीर कपूर शादी के बाद भी इस घर में रहना चाहते थे, पर पेंडेमिक की वजह से इनकी कंस्ट्रक्शन लेट हो गई थी। अब देखते हैं कि ये इनका घर इनकी बेबी बर्थ से पहले बनता है या बाद में। वेल, आप इस बारे में क्या कहेंगे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आपको आलिया भट्ट और रणबीर कपूर की लेटेस्ट पिक्चर कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस तरह की और भी वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। आलिया भट्ट और रणबीर कपूर बहुत जल्द पेरेंट्स बनने वाले हैं और अपने फैंस को बहुत जल्द एक गुड न्यूज़ देने वाले हैं। आप लोग कितना ज़्यादा एक्साइटेड हैं कि इनका बेबी बॉय होगा या गर्ल, ज़रूर कमेंट में बताइएगा। टेक केयर, बाय, अल्लाह हाफिज़।